हमारी देश की ये जीवनदायिनी जड़ी बूटियाँ देती हैं हमें जीवन। आइए समझते हैं उन रहस्यों को। हम फिर आपके साथ हैं एक और इस औषधीय पौधों को लेकर के। इसको हम आयुर्वेद में सरपुंखा और इसका दूसरा नाम है प्लीहा शत्रु। वास्तव में यह एक दिव्य पौधा है। यह सरपुंखा आपको दिलाता है कफ से मुक्ति। जिनको कफ की शिकायत है, खांसी है, बलगम है, उनके लिए भी यह सरपुंखा रामबाण है। उसके लिए आप सरपुंखा के पंचांग को 5 ग्राम की मात्रा में लगभग ले लीजिए। 3-4 पत्ती तुलसी और उसमें थोड़ी मात्रा में सौंठ, इसको आप ले करके आप काढ़े को उबालें। जब आप पकाएं और जब बचे थोड़ा सा आप छान करके प्रातः सायं इसका आप सेवन करें। आपको मिलेगी निश्चित रूप से खांसी से, कफ से मुक्ति। ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही बढ़िया प्रयोग है आपकी खांसी के लिए।